पिछले कई दिनों से भारत के हर दूसरे व्यक्ति को गले में दर्द, गले में जलन और बुखार की दिक्कतें आ रही है। पहले तो लगा कि मौसम के बदलाव के कारण ऐसा हो रहा है, लेकिन डॉक्टरों के रिसर्च के अनुसार चौंका देने वाली बात सामने आई है कि जो अंगूर हम बड़े चाव से खाते हैं वो बहुत खतरनाक होता है। जिस अंगूर की खेती में किसान पेस्टिसाइड छिड़कते हैं, उसी पेस्टिसाइड केमिकल के वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। ये इतना खतरनाक है कि इससे कैंसर भी हो सकता है। अगली बार जब भी मार्केट से अंगूर लाएं तो नमक पानी में आधे 1 घंटे तक डुबोकर रखें, उसके बाद धोकर ही खाएं। वीडियो अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर करें ताकि वो लोग भी बचे रहें।